दुनिया में जानवरों के बारे में 5 गजब के कारनामे। लास्ट वाला सबसे अलग है, तो चलो देखते हैं। फैक्ट 5, नर मच्छर सिर्फ 10 दिनों तक जीवित रहते हैं, वहीं मादा मच्छरों की लाइफ 40 से 50 दिनों की हो। सांपों को भूकंप के बारे में 120 किलोमीटर दूरी से और 5 दिन पहले मालूम हो जाता है। फैक्ट 3, टारंटुला नाम की मकड़ी बिना खाने के 2 साल से अधिक समय तक जीवित रह सकती है। फैक्ट 2, छिपकली एक समय में या तो दौड़ सकती है या सांस ले सकती है, दोनों काम एक साथ कभी नहीं कर सकती। फैक्ट 1, मेढक अपने मुंह से पानी नहीं पीते, बल्कि अपने चमड़े के माध्यम से सोखते हैं।